सोते सोते जमीन हिल जाए तो समझ लो ये मामूली बात नहीं होती है। सोमवार सुबह 5 जनवरी 2026 को असम के सेंट्रल इलाके यानी मोरेगांव के आसपास क्षेत्रों में मोरेगांव के क्षेत्र में 5.1 मैग्नीट्यूड का भूकंप आया और लोगों ने इस झटके को महसूस भी किया। 5.1 मैग्नीट्यूड का मतलब है ये भूकंप साफ महसूस हो रहा था क्योंकि ये मिड वैल्यू है इसकी। अगर 6.1 होता और हाई होता, 7.1 होता और हाई होता, अगर 7 होता, अगर 8 होता तो और भी हाई होता। इसकी वैल्यू अगर कम होती है मतलब जितनी इसकी वैल्यू कम हो उतना ही अच्छा होता है ना। तो भूकंप आए तो घबराए नहीं, खुले स्थान में जाएं और आप अफवाहों से दूर रहें। प्रकृति चेतावनी देती है, समझदार वही है जो सतर्क रहता है। सिंपल वाली बात, ठीक है।